हेलो गाइस, तो ये है टेरिस कार और इसमें ये भाई काम कर रहे हैं, साहिल भाई। और क्या प्रॉब्लम है इनसे पूछते हैं। क्या प्रॉब्लम है भाई इसमें? टाइपिट कवर लीक था। क्या? टाइपिट कवर लीक था, साइड से लीक था। हाँ और इसका है ना प्लग, हाँ इधर से भी लीक था, पूरा प्लग फायर कर रहा था। गाइस, तो इसमें प्रॉब्लम था क्या, यहाँ पे स्पार्क प्लग होता है और ये ओरिंग द्वारा इस स्पार्क प्लग के भीतर मोबिल जा रहा था, इसलिए मिस फायर कर रहा था। तो इसका ओरिंग बाहर, टाइपिट कवर खोलकर ओरिंग बाहर निकाल कर और ओरिंग को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि वो ओरिंग जो होता है ना टाइट हो गया है। वो ओरिंग टाइट हो गया, इसके कारण लीकेज हो रहा था, स्पार्क प्लग में मोबिल जा रहा था। तो अभी ओरिंग को चेंज किया जाएगा और स्पार्क प्लग में मोबिल नहीं जाएगा तो मिस फायर नहीं करेगा। तो ये वही इसका ओरिंग चेंज हो रहा है। और गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं, यही है पुराना वाला ओरिंग, जो कि ये बहुत टाइट हो गया है। ये देख सकते हैं, ये टूट भी गया है। यहाँ से देख रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा टाइट हो गया है, इसलिए यहाँ से लीकेज कर रहा था। ये देख, और यहाँ पे नया है। कुछ इस तरह से नरम होना चाहिए ओरिंग को। ये देख रहे हैं, कुछ इस तरह से नरम होना चाहिए, लेकिन नरम नहीं है। ये देख सकते हैं, ये कितना कड़ा है। और ये है न्यू, जो अभी आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, ये न्यू आ रहा है। और कुछ इतना नरम होना चाहिए तो लीकेज होने का संभावना नहीं रहता है। और ये इतना कड़ा है कि यहाँ से लीकेज भी हो सकता है। और यहाँ पे पट पट टूट भी रहा है। ये देखिए, ये टूट रहा है और ये नहीं टूटेगा, तो इसी को अब न्यू को इंस्टॉल होगा। गैस, तो अभी यहाँ पे भी साइड में सब क्लीन करना पड़ेगा, ताकि मोबिल लीकेज ना हो। और देख सकते हैं अभी साइड का कितना बेहतरीन हो रहा है क्लीनिंग। और ये काम कर रहे हैं साहिल भाई।